मित्रों सोनालिका हरमन कहते भी झगड़े को सरपंच साहब उन्होंने मेले की तैयारी की है मेरे मित्रों। तो आज मेला सफल होने आ रहा है। तो आज जितना 60 हाउस बाला दूसरा टक्कर भज रहे नहीं हो लो सोनालिका आज शौक करा लिया है। पंजाब के बड़े कबड्डी कपज पैसा वो कहते भी थोड़े रुके जाते हैं पैसा भी कहते ट्रैक्टर रखे जाते हैं वीडियो हम गेला कहते भी पहला गिरा तो पंज दूजे तैयार कर पा रहा भाई हमारा। हाँ जी मैसी वाले मैंने बेटे में जाओ मैसी। हाँ जी दसिया भाई अंदर में पासे फुल बॉल है तो रोड का भी मेरा भी अंदर में पासे फुल बॉल है। मैं प्यार प्यार करो मेरा भी टाइम बांधने वाले। हाँ जी साढ़े को 7 ट्रैक्टर बजे तेन भी एक बार नाम लेके कॉल कर दी 55 हाउस पावर 7 ट्रैक्टर भाजी नाम लेके कॉल कर दो साढ़े नागे जन टाइम पादी नागे जी होने सुखा टेहा लकी रुका ज्योति कोरा समरा राजस्थान का नजारा 465 लाडी पुखरी छत्ती थी अंग्रेज छत्ती थी। आयो मेरे लिए लागे आयो पर टाइजा वाली आज ट्रैक्टर में हीरो भोकली मंडी कर लो आज ट्रैक्टर ठीक है भाजी ठीक है भाजी सानू भी दसो कितना स्टार्ट होना है।